दोस्तों, खांसी ने परेशान कर दिया है तो ये घरेलू उपाय जरूर आजमाएं। 1 चम्मच शहद लें और उसमें चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिलाएं। दिन में 2 बार खाएं। गले की खराश और खांसी दोनों खत्म। 2 लहसुन की कलियां थोड़े से घी में भूनकर खाएं। ये बलगम को बाहर निकालता है और सूखी खांसी को शांत करता है। 3 रात को सोने से पहले गर्म पानी में अदरक और तुलसी उबाल कर पिएं। सुबह तक राहत महसूस होगी। बस इतना करें और खांसी से कहें टाटा बाय बाय।